नमस्कार मैं हूँ अनुरादा प्रियदाशनी और आज मैं आप सभी के समझ ले करके आए हूँ सिव मंगल सिंग सुमन जी की एक रचना हम पंची उन्मुक्त गगन के सुनिएगा हम पंची उन्मुक्त गगन के पिंजर बधन गापाएंगे कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख तूट जाएंगे हम पंची उन्मुक्त गगन के पिंजर बधन गापाएंगे कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख तूट जाएंगे पुल कित पंख तूट जाएंगे हम बैता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैं दासे हम बैता जल पीने वाले मर जाएंगे भूखे प्यासे कहीं भली है कटुक निबोरी कनक कटोरी की मैं दासे स्वार्ण स्रिंखला के बंधन में अपनी गती उडान सब भूले बस सपनों में देख रहे हैं तरुकी फुनगी पर के जूले स्वार्ण स्रिंखला के बंधन में अपनी गती उडान सब भूले बस सपनों में देख रहे हैं तरुकी फुनगी पर के जूले ऐसे थे अरमान की उड़ते लाल की रण सी चूँच खोल चुगते तारक अनार के दाने ऐसे थे अरमान की उड़ते नील गगन की सी माँ पाने लाल की रण सी चूँच खोल चुगते तारक अनार के दाने होती सी माहीं छित जिसे इन पंखों की होडा होडी या तो छित जि मिलन बन जाता या तन ती सांसों की डोरी होती सी माहीं छित जिसे इन पंखों की होडा होडी या तो छित जि मिलन बन जाता या तन्ती सांसों की डोरी नीड न दो चाहे टेहनी का आस्रे छेन भेन कर डालो लेकिन पंख दिये हैं तो आकुल उडान में वेदन डालो नीड न दो चाहे टेहनी का आस्रे छेन भेन कर डालो लेकिन पंख दिये हैं तो आकुल उडान में वेदन डालो हम पंची उन्मुक्त गगन के पिंजर बधन गापाएंगे कनक तीलियों से टकरा कर पुल कित पंख तूट जाएंगे पुल कित पंख तूट जाएंगे पुल कित पंख तूट जाएंगे